Hello everyone, good evening to all. So in the previous class, we will discuss about what is mechanical ventilation, what is ventilator, what are the modes of the ventilator. We will discuss. जदि कि से वीडियो को देखि नांती प्लीज से वीडियो को फास्ट देखंतु देन सेकंड पार्ट को आसीबो. तो आज हमें मेकानिकल वेंटिलेशन नो पार्ट 2 कंटिन्यू करिबा. So it is presented by me, Subram. So let's start this topic. In the previous session, I will discuss about what are the modes of ventilation. So one is control mode, one second is SIMV mode, and the third mode is volume control mode. So what is control mode? So control mode means we will control the ventilator by giving a set tidal volume and rate. So this is called control mode because एठी कोन होची ना हमें गोटे डेफिनेटिव tidal volume दउचे आउ गोटे डेफिनाइट रेट दउचे रेस्पिरेटरी रेट दउचे. ओके सो इट कोन होची ना द क्लाइंट रिसीव ए सेट टाइडल वॉल्यूम एट ए सेट रेट. कंट्रोल मोड रे कोन होची ना द क्लाइंट रिसीव करची कोडा ना गोटे सेट टाइडल वॉल्यूम. जदी गोटे पेशेंट एग्जांपल दोजी गोटे इफ आई टेक एन एग्जांपल गोटे आरटीए पेशेंट आसिला तो से कोन एक्सीडेंट हे आसी तो सेही केस रे हम कोन करबा ना गोटे सेट टाइडल वॉल्यूम दबा. गोटे हेल्दी ह्यूमन बीइंग 500 ml टाइडल वॉल्यूम पर ब्रीथ रे निए तो आमे से पेशेंट को केते दबा ना एई पाखा पाखी टाइडल वॉल्यूम दबा. तो मोर एग्जांपल नै टाइडल वॉल्यूम 500 ml एंड रेट इज 14 ब्रीथ पर मिनिट. जति गोटे पेशेंट 14 ब्रेथ पर मिनिट नउची रेस्पिरेशन आउ तार टाइडल वॉल्यूम 500 ml पर ब्रीथ देन टोटल ब्रीथ रे से केते वॉल्यूम रो रेस्पिरेशन नबो समस्त कमेंट सेक्शन रे पुट करियो. सो एटा कोन पेशेंट वेंटिलेशन 100% कंट्रोल बाय वेंटिलेटर. इथरे कोन हबो ना जो वेंटिलेटर मशीन टा टोटली कंट्रोल करिवो. एठी पेशेंट रो कंट्रीब्यूशन किछि रहिवनी. ओके एठी पेशेंट किछि ब्रीथ दबो नाही तार एफर्ट जीरो. एठी टोटल माने एफर्ट गिवन बाय द वेंटिलेटर ताऊ कह जाय कंट्रोल मोड ऑफ वेंटिलेशन. सो एटा कोन जेहेतु एटा पेशेंट रो एफर्ट को पूरा नेग्लेक्ट कर दउची तो एटा को हमें लिस्ट बहुत कम रेयर केस रे एटा यूज करा जाय. एटा लिस्ट इफेक्टिव मेथड कह जाय. आउ एटा कोन करना एटा कोन पय लिस्ट इफेक्टिव बिकॉज़ मन करो नो स्लाइड नहीं देखो जी. मन करो पेशेंट हॉस्पिटल को आसिला हला मन करो पेशेंट हॉस्पिटल को आसिला हला तो तको हमें सी कंट्रोल मोड रे हम तो रखिले तो एठी कोन 100% वेंटिलेशन गिवन बाय द वेंटिलेटर हला माने एटा मन करो वेंटिलेटर मशीन दा ओके एटा पाइप पाटर जाईची 100% वेंटिलेशन गिवन बाय द वेंटिलेटर. तो एई केस रे कोन हबो पेशेंट जतोल ट्राई करिवो जे सी किछि वेंटिलेशन नबा पई तो एई वेंटिलेटर कोन करिवो तार एफर्ट टा को ब्लॉक कर दबो. ब्लॉक कर देले कोन हबो जो वेंटिलेशन आमे दउचे मेकानिकल वेंटिलेटर द्वारा एटा तो आमे परमानेंट पई दउने जेहेतु आमे परमानेंट पई दउने तो पेशेंट रो एफर्ट जदी एडा सी डिक्रीज कर दबो
ଯେତେବେଳେ ପେସେଣ୍ଟ ରିକଭରି କରିବ ଠିକ୍ ସେ ରିକଭରି କରିପାରିବ ନାହିଁ। ଯେତେବେଳେ ରିକଭରି କଲା ଆସିକି ତାର ଏଫର୍ଟଟା ସେତେବେଳେ କମିଯିବ, ତ ଇଜିଲି ସେ ମାନେ କ'ଣ କରିବ ରିକଭରି କରିପାରିବ ନାହିଁ, ପୁରା ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ହେଇଯିବ ଭେଣ୍ଟିଲେଟର ଉପରେ। ସୋ ଏଇଟା ହେଉଛି ଲିଷ୍ଟ, ବହୁତ ରେୟାର କେସ୍ ଏଇଟା ୟୁଜ୍ କରାଯାଏ। ଓକେ, ଯେତେବେଳେ ପେସେଣ୍ଟ ପୁରା ସିଭିୟରଲି ଇଞ୍ଜୁରି ଥିବ ଆଉ ଟୋଟାଲି ଅନକନସିୟସ୍ ହେଇଥିବ, କୋମା କେସ୍ ପୁରା, ସେଇ କେସ୍ରେ ଆମେ ପୁରା କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ମୋଡକୁ ଆମେ ୟୁଜ୍ କରିବା। ଆଇ ଥିଙ୍କ ଏଇଟା ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କ୍ଲିୟର ହେଇଥିବ। ଦେନ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ମୋଡ୍ କେତେ ଟାଇପ୍ର ଆମେ ଦେଖିବା। Control mode is basically two types. One is CMV mode and another is assist control mode. What is CMV mode? The full form of CMV is controlled mandatory ventilation or continuous mandatory ventilation. Okay, the full form ta. So what is CMV? विषय पढ़ा टे CMV कौन एटी कौन हम ना द क्लाइंट रिसीव एट ए सेट टाइडल वॉल्यूम एट ए सेट रेट। सेठी जमी थिला कंट्रोल मोड रे कौन थिला जमी मैं कहली कौन से गोटे सेट टाइडल वॉल्यूम आ गोटे सेट रेट रे नबो। मन को टाइडल वॉल्यूम होची 500 ml और रेस्पिरेटरी रेट होची 14 ब्रीथ। ए कौन गोटे सेट टाइडल वॉल्यूम रे से नउची हला। इट इज लीस्ट यूज मेथड कारण कंट्रोल मोड में कहले पूरा कंट्रोल मोड जन पढ़ेली है लिस्ट मेथड कारण एथिरे कोन होची ना टोटली पेशेंटटा वेंटिलेशन का द्वारा पाउची ना सेही वेंटिलेटर द्वारा ही पाउची। इटी पेशेंट रो एफर्ट होची 0। ओके, देन पेशेंट अटेम्प्ट टू ब्रीथ देखो ए पेशेंट वांट टू ब्रीथ जेतो पेशेंट धीरे धीरे आईसीयू रे मन को पेशेंट अछि वेंटिलेटर अछि जिते धीरे धीरे पेशेंट रिकवरी हवा स्टार्ट करिवो देन से ट्राई करिवो से किछि अमाउंट रो ब्रीथ नवा पय। बट जेहेतु एटा माने टोटली माने वेंटिलेटर ऊपर डिपेंड करूची ए वेंटिलेटर ताकू नवा पय दबो नाही, तो पेशेंट रो एफर्ट ताकू से कोन करिवो पूरा डिमिनिश कर दबो। तो सेति पय ना लिस्ट मेथड एटा कोन करे जे ओनली शॉर्ट टर्म पय एटा यूज करे जे सीएमवी मेथड। ओके, ओडिना ओटी हला एटा कोठी हम ओटी रे यूज करा जाए, मेनली ओटी रे यूज करा जाए जोठी की क्लोज ऑब्जर्वेशन निहाती दरकार बाय एनेस्थेसियोलॉजिस्ट। कारण एनेस्थेसियोलॉजिस्ट माने कोन थांदी अवेलेबल थांदी एनी टाइम सेट, तो एटा सेठी हम यूज करि परिबा। ओके, आई थिंक इट इज क्लियर। देन अनदर टाइप इज एटा देखि दंतु एटा होची सीएमवी। केमि जानिबे पेशेंट सीएमवी मोड रे अछि कारण एठी लिखाई थिबो अन तारा मॉनिटर रे लिखाई दो सीएमवी मोड। देखन पिक केते एक्सपायरेटरी माइनर वॉल्यूम केते देछि देन टाइडल वॉल्यूम देखन एठी केते देछि देन मॉनिटरिंग टूल्स ऑक्सीजन 50% टिप देन टाइडल वॉल्यूम एटा सब मोड देछि सीएमवी मोड। आपण एठु जानि परिबे एटा सीएमवी मोड ना एसिस्ट एससीवी मोड लिखाई दो एसिस्ट कंट्रोल वेंटिलेशन मोड लिखाई दो एठिला। देन टाइप 2 को जीवा देन असिस्ट कंट्रोल। व्हाट इज असिस्ट कंट्रोल? तो असिस्ट कंट्रोल कोन व्हेन द क्लाइंट रिसीव एट ए सेट टाइडल वॉल्यूम एंड सेट रेट लाइक सीएमवी मेथड। एठी कोन सेट टाइडल वॉल्यूम मन कर हम दबा 500 ml दबा टाइडल वॉल्यूम और रेट दबा 14 ब्रीथ लाइक सीएमवी मोड जेमि थिला सीएमवी सेमिति। किंतु एठी कोन होची ना एई जो असिस्ट कंट्रोल मोड रे कोन करिवो ना वेंटिलेशन जो दबा हमें से कोन करिवो पेशेंट रो एफर्ट को ब्लॉक करिवो नाही। एटा मेन इंपोर्टेंट पॉइंट, वेरी इंपोर्टेंट। एई जो वेंटिलेटर टा पेशेंट रो एफर्ट को ब्लॉक करिवो नाही, तो एटा मोस्ट कॉमनली यूज करा जाय कारण जेतोले पेशेंट कॉन्शियसनेस को आसी जीवो से सेल्फ ब्रीथ नवा स्टार्ट करिवो तो ताकू से एलाउ करिवो वेंटिलेटर एलाउ करिवो। तो एटा होची मोस्ट कॉमन यूज्ड मेथड। आ असिस्ट कंट्रोल मोड रो कॉम्प्लिकेशन गुडे मन रखंतु पड़े एग्जाम रे जेतोले पेशेंट
मनकर आमे गोटे सेट टाइटल वॉल्यूम और सेट रेट दउचे मनकर 14 ब्रीथ पर मिनिट हम दउचे आउ 500 ml टाइटल वॉल्यूम दउचे जत्ते बळे पेशेंट कॉन्शियस हे जीवो से ट्राई करियो ब्रीथ नबागु मनकर पेशेंट नेल आमे दउचे वेंटिलेटर 14 ब्रीथ दउचे आ पेशेंट मनकर नेला 12 टू 13 ब्रीथ जस्ट एग्जांपल दउची सही केस रे कोन होची 14 प्लस 12 केते होची 26 ब्रीथ हे गला आ मनकर ठे टाइटल वॉल्यूम हम दउचे 500 ml दउचे मनकर पेशेंट नेला 400 ml नेला कि 200 ml नेला तो केते हला 700 हे गला तो इथरे कोन होची हमर नॉर्मल एडल्ट रेस्पिरेशन केते नॉर्मल 12 टू 16 ब्रीथ पर मिनिट तो इथरे कोन 26 हे होची तो इथरे कोन होची ना अधिका से रेस्पिरेशन रोची तो अधिका रेस्पिरेशन नेले कोन हबो ना हाइपर वेंटिलेशन हबो सो हाइपर वेंटिलेशन हेले कोन हबो ना मेटाबॉलिक alkalosis एडा एग्जाम रे पड़े when a patient is on assist controlled ventilation then what is the changes occur in acid base balance so the answer will be respiratory alkalosis keep in the mind okay so एडी देखंतु हम थोड़े देखितली वीडियोटा एठी देखन लिखाई छि एससीबी मोड लिखाई छि देखना देखो एठी एसीबी लिखाई छला देखंतु एठी देखंतु मार्क कर दोची मोस्ट कॉमनली हमर एससीबी मेथड लाइक एससीबी मेथड टा यूज करा जाय हला कारण एडा बहुत बेटर मेथड टा एथरे कोन पेशेंट को अलाउ करे देखंतु लिखाई छि वेंटिलेटर भी एसीवी माने असिस्ट कंट्रोल वेंटिलेशन सो आई थिंक इट इज क्लियर ओके आउरे मन रखु कॉम्प्लिकेशन ऑफ वेंटिलेशन रे गोटे कॉम्प्लिकेशन होची बैरोट्रोमा एंड वॉल्यूट्रोमा बैरोट्रोमा माने जत्ते बळे ए वेंटिलेटर द्वारा आमे पेशेंट को गुडे माने कोन सेट टाइडल वॉल्यूम और सेट रेट रे माने आमे ब्रीथिंग माने कोन दोजे वेंटिलेशन दोजे गुडे प्रेशर रे पॉजिटिव प्रेशर रे तो से पॉजिटिव प्रेशर द्वारा कोन हबो लंग्स इंजुरी हबार चांस थाए ताकू कहा जाय बैरोट्रोमा आउ वॉल्यूम ट्रॉमा माने जत्ते बळे लंग्स रे फ्लूइड जमिबा स्टार्ट करिवो ड्यू टू वेंटिलेटर देन ताकू कहा जिवो वॉल्यूम ट्रॉमा ओके आई थिंक इट इज क्लियर तो आज रो क्लास एठी एंड करिबा आमे तीनटा मोड रो फर्स्ट मोड को आमे एठी आमे सारिचे देन द नेक्स्ट क्लास रे आमे कोन करिबा ना तो सेकंड मोड जोडा कि SIMV मोड को आमे डिस्कस करिबा तो आपन को आज रो क्लास केमति लागिला समस्त कमेंट सेक्शन में पुट करिवे ए वीडियो को मैक्सिमम नर्सिंग ऑफिसर मान को शेयर करिवे एंड प्लीज लाइक शेयर and subscribe my channel. Thank you so much. Have a nice day.